So we will start today the vitamins, especially these vitamins are classified into two groups, that is fat soluble vitamins and water soluble vitamins. So in fat soluble vitamins, we will have to talk about vitamin A, D, E and K. And whereas in water soluble vitamins, we will talk about vitamin B complex and so first we will talk about fat soluble vitamins. So here a basic difference between these fat soluble vitamins and water soluble vitamins. So regarding the solubility, so fat soluble vitamins are soluble in fat, but water soluble vitamins are not soluble in fat. And in response to water solubility, fat soluble vitamins will be not soluble, but water soluble vitamins will be soluble. For regarding absorption, you might have seen that the lipids, for solubility of lipids, it requires bile salts. But these water soluble vitamins, they will absorb simply in the presence of water. So these carrier proteins, if you will talk, then these carrier proteins are present in the fat soluble vitamins, but they don't have in water soluble vitamins. So regarding storage, these fat soluble vitamins will be stored in liver, but water soluble vitamins are, they do not store. As you can say, they are produced whenever they are required. Otherwise, they will just excrete out from the body. So the next point, that is excretion. It is rightly said that water soluble vitamins will be excreted if there is no availability or requirement of these type of vitamins in the body. So regarding deficiency, these are manifest only when stores are depleted. And here in water soluble vitamins, these manifests rapidly as there is no storage. Matlab, whenever there is a requirement of fat soluble vitamins, they will stored somewhere. Or if not, then the deficiency might be occur. But regarding water soluble vitamins, it is necessarily that if there is requirement of water soluble vitamins in the body, then they will be stored, or stored whatever it is, they are just, the body is consuming these things. Otherwise, it will excrete out, because no storage is regarding the water soluble vitamins is present in the body. Regarding toxicity, hypervitaminosis may occur under the fat soluble vitamins. And unlikely, since excess is excreted, so there were never any toxicity occurred regarding the water soluble vitamins. Regarding treatment of deficiency, so single large doses may prevent deficiency. And as there is no storage, so water soluble vitamins is required by the diet. So these are the visual vitamins, that is A, D, E and K under fat soluble vitamins, whereas B and C will be present under the water soluble vitamins. So in general, if we talk about the deficiency of vitamins, so these may be occur due to reduced intake. I mean to say, if there is any shortage of production or shortage of requirement of shortage of these vitamins in our dietary food. So this may also occur due to the impaired absorption. I mean to say, anyhow, if the metabolism is not working, is not functioning very well, then absorption might be a problem. Same as it is metabolism, because this absorption is also related with this metabolism of the from the body. Additional requirements. So if we take these vitamins in excess, then
there should be some deficiency. Deficiency means to say hypervitaminosis and hypovitaminosis. So these are the things. So to start this fat soluble vitamins, the very first vitamin should be vitamin A. So as you can see, these are the fat soluble and the active form is present only in animal tissues. These points should be reminded. The provitamin beta carotene is present in plant tissues. Carrot. Especially beta carotene has two. Beta ionon rings that have been connected by a polypyrenoid chain. So this thing is totally regarding the biochemistry. So to understand these things, you should know what is the structure and how it behaves. So regarding all the compounds with vitamin A activity, these are referred as retinoids because vitamin A is also known as retinol. So three different compounds with vitamin A activity are retinol, retinal, and retinoic acid. Okay. Retinol is a vitamin A alcohol. Vitamin A aldehyde is the retinal, and this retinoic acid is the vitamin A acid. So coming to the next point, these may be reduced to retinol by retinal reductase. I mean to say this reaction is readily reversible and it cannot be converted back to other forms. Once it has been changed into the another form, then it could not be changed on another form. So it is due to the change in their structure. Because they contain alternate double bonds. So isomer are possible, and if the isomer will occur, then it will be very difficult to make a reverse to their structure. So all trans variety of retinol, also called vitamin A1, this is the very most common vitamin A. Regarding vitamin A2, it is found in fish oils, and it has an extra double bond in the ring. So biologically, this is the 11 cis retinal. It is the structure of vitamin A2. So if we talk about the absorption of vitamin A, so this beta carotene, it is cleaved, mean to say added by a dioxygenase and revert to form retinal. And these retinal is reduced to retinol by an NADH or NADPH kya sakte ho, that is NADPH dependent retinal reductase. Aur ye tumhare intestinal mucosa mein present hota hai, jo ki major site hota hai absorption of vitamin A. So this point you should have noticed that for the absorption of vitamin A, the intestinal part is required. Specifically, the part which is NADPH dependent. Okay. Again, you can see the absorption is along with other fats. Other fats. So, to absorb these fat, an animal requires bile salts. I think you have read during your UG period that for the lipid absorption, the bile salt is always needed. So in biliary tract obstruction and steatorrhea, that is vitamin A absorption is reduced. So within the mucosal cell, the retinol is re-sterified with fatty acids and being incorporated with some chylomicrons, and then it is transported to the liver. So in the liver stellate cells, these vitamins is stored as retinol palmitate. And here you see this NADH or NADPH. This is the nicotinamide adenine dinucleotide phosphate hydrogen. Exactly what is this? It plays a crucial role in
many of the chemical reactions that make up the procedure of the photosynthesis. Mean to say, for absorption of these vitamin A, this NADH or NADPH dependent things is required in the intestinal part of thing, so that the absorption may occur. And these absorption is made only through the bile salts. ये point clear है? अगर कहीं समझ में नहीं आया तो एकदम वहीं पर टोक देना, ठीक है? So this is the basically thing regarding the retinol. So this is a liver. So in liver, what happens? This is the retinol, okay, and this is the, you can see here, two forms are there, cisretinol and transretinol. So for the absorption of what happened in the liver, just you have to know that when this NADH or NAD plus, it acts in the liver with the ADH, that is antidiuretic hormone, it will replace it into NADH in liver, and this is the cis part, and same will things will happen in the trans part also. But the basic thing, the difference between this trans and cis is the retinol isomerase. This isomerase is the key thing which can differentiate between this cis and trans, only regarding being the adding of some, you can say this isomer. So both the things can be easily move into the blood. And in case of retinal epithelium, there have been also a change in the isomerase, which differentiates still this cis and trans retinal objects. And regarding the photoreceptors, if we will talk, when there is a presence of light, you can see there is a light, no? So what it will occur? It will just happen to be visual in the presence of any visual pigment, especially that is a rhodopsin. So this will create this photoisomerization and convert it into all trans retinal. And in the case of cis retinal, the opsin tends to change this cis retinal to be visual under the rhodopsin cells, and likewise this chain is going on. So this is the basic difference between the cis and trans retinal. All trans retinal hai ki sir 11 trans retinal? Then 11, 1-1. This is the 11 cis retinal. And here it is the all trans retinal. All trans retinal matlab? All. Matlab, jitne bhi tarah ke trans retinal hai na, jo bhi isomers pe jo difference hoti hai, isomers ke add hone pe jo bhi difference aati hai, wo sari jitne bhi trans retinal material hai. Pardon? Ji. Jahan jahan attach karega wo सब आ जाएगा इसमें, हाँ बिल्कुल, 11 वाला ही नहीं छोड़ के बाकी सारा भी है, सारे आ जाएंगे, लेकिन सिस कंडीशन में क्या होगी, सिर्फ 11 सिस रेटिनल जो है 11 वाला, दैट इज ओनली विजुअल, हैविंग द विजुअल पिगमेंट, ठीक है जी. सो इफ वी विल टॉक अबाउट द अदर बायोकेमिकल फंक्शंस ऑफ विटामिन ए, देन दिस रेटिनोइक एसिड, दिस हैज अ रोल इन द रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन एंड डिफरेंशिएशन ऑफ टिश्यूज. So I think you are all aware about the gene expression. So if any change occurs in the body regarding any surrounding or any outer material, ठीक है, which comes, any effect which comes from the outside and tends to the body of the animal, then there should be some change. मान लो कि अगर किसी एनिमल को गर्मी लग रही है, तो अगर गर्मी लग रही है, बाहर बहुत ज्यादा गर्म है और वो अगर शरीर में एनिमल की गर्मी आ रही है, तो वो क्या करेगा, एक्सप्रेस करेगा ना अपनी गर्मी को, मतलब वो शो करेगा ना अपनी गर्मी को जी. शो करेगा तो हम कहाँ से हमें समझ में आएगी, तो सेलुलर लेवल पे जो है दैट इज अ जीन एक्सप्रेशन, मतलब
it just regulates their genes. They just express their genes that some these specific genes are related to the heat or likewise the cold. और यही जो है तुम्हारी यही टिश्यूज की डिफरेंशिएशन करती है, ठीक है, ये पॉइंट क्लियर है. सो ऑल ट्रांस रेटिनोइक एसिड एंड 9 सिस रेटिनोइक एसिड दे एक्ट लाइक स्टेरॉइड हॉर्मोन्स. है तो बहुत सारी रेटिनोइक एसिड, लेकिन सारे ट्रांस रेटिनोइक एसिड एक जैसे काम करते हैं, लेकिन सिस रेटिनोइक एसिड में स्पेशली जो 9th है, 9th प्राइमर, दैट acts as steroid hormones. अच्छा, फिर विटामिन ए के बारे में है, they bind to nuclear receptors and this retinoic acid along with the receptor, they binds to the response elements of DNA. Mean to say, the specific DNA fragments which express the heat or cold like any external stimulus. So this retinoic acid receptors, they bind all trans retinoic acid, while retinoic along with the receptors, they bind to only 9 cis retinoic acid. ये थोड़ा सा हमें लगता है कि थोड़ा सा ज्यादा होगा ये चीज, क्योंकि ये उसमें बायोकेमिस्ट्री कुछ ज्यादा है, ठीक है, तो ज्यादा जोर नहीं डालना. जितनी समझ में आए ठीक है, हाँ, तो उसको फिर बाद में भी, क्लास के बाद भी समझ सकते हैं. बेसिकली बस ये समझना कि जितने ये 9 प्राइम जो लग रहे हैं, दिस इज ड्यू टू द चेंज इन द एनी स्टिमुलस विच अफेक्ट ऑन द एनिमल बॉडी, ठीक है. बॉडी में, एनिमल के बॉडी में कोई भी चीज अगर एक्ट कर रही है तो वो एक जीन के थ्रू एक्सप्रेस कर रही है, तो उसमें स्पेशली जो है 9 सिस रेटिनोइक एसिड जो है, ये अलोंग विथ सम रिसेप्टर्स, दे जस्ट बाइंड विथ दिस ट्रांस रेटिनोइक एसिड. और जब तक ये दोनों कंबाइंड होकर काम नहीं करेंगे तब तक उनका फंक्शन समझ में नहीं आएगा, मतलब पूरी तरह से ये काम उनका क्या है वो नहीं क्लियर हो पाता. सो दिस RXRs फॉर्म डाइमर्स. RXR मीन्स दिस रेटिनोइक इनटू रिसेप्टर्स, है ना, दे फॉर्म डाइमर्स विद विटामिन डी रिसेप्टर ऑल्सो, एंड डिफिशिएंसी ऑफ विटामिन ए इम्पेयर्स विटामिन डी फंक्शन. इसीलिए कहते हैं जब विटामिन डी की अगर या विटामिन ए की अगर हमें ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, तो उसके साथ दोनों का कॉम्बिनेशन हम लेते हैं, दैट विल एक्ट एज सिनर्जिस्टिक. अब अगर विटामिन ए की हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम में बात करें तो रेटिनॉल जो है ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए बहुत ही जरूरी है, बिकॉज ये एक्ट करता है एज अ स्टेरॉइड हार्मोन, ठीक है, और कंट्रोल करता है सारे जीन्स के एक्सप्रेशंस को, ठीक है. सो दिस में अकाउंट फॉर द रिक्वायरमेंट ऑफ विटामिन ए फॉर नॉर्मल रिप्रोडक्शन, मतलब नॉर्मल रिप्रोडक्शन के लिए भी विटामिन ए की बहुत ही रिक्वायरमेंट है. सो इन विटामिन डिफिशेंसी मिसकैरेजेस आर नोटिस्ड इन फीमेल रैट्स, मतलब कुछ साइंटिस्ट ने अपना जो रिसर्च वर्क किया उसमें इन्होंने पाया कि विटामिन ए की कमी से फीमेल में मिसकैरेजेस मे बी पॉसिबल. अच्छा, विटामिन ए जो है इट हैज आल्सो अ प्रॉपर्टी ऑफ एंटीऑक्सीडेंट एंड एज वेल एज एंटी कैंसर एजेंट. सो दिस बीटा कैरोटीन्स दे मे बी यूजफुल इन प्रिवेंटिंग हार्ट अटैक्स, ठीक है, और बीटा कैरोटीन्स आल्सो यूजफुल इन प्रिवेंटिंग हार्ट अटैक्स. विटामिन ए इज नेसेसरी फॉर द मेंटेनेंस ऑफ नॉर्मल एपिथेलियम एंड स्किन. जैसे कि तुम लोग सब लोग जानते हो कि विटामिन ए की रिक्वायरमेंट सिर्फ इसकी ही क्यों, सारे विटामिन और मिनरल की रिक्वायरमेंट बहुत ही छोटे, बहुत ही थोड़े मात्रा में होती है ना, ट्रेस एलिमेंट से दीजा, लेकिन इनकी इम्पोर्टेंस बहुत ज्यादा है. अभी आपने देखा ऑक्सीडेशन एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भी इसकी है, रिप्रोडक्शन में भी ये काम कर रहा है, कहीं ना कहीं तुम्हारा मतलब जो फीटस है उसको भी मेंटेन कर रहा है, एंटी कैंसर एजेंट में भी काम कर रहा है, इवन इट प्रिवेंट्स फ्रॉम द हार्ट अटैक एंड मेंटेन द नॉर्मल एपिथेलियम ऑफ स्किन. सो ये सब तो हो गई इसकी कॉम्प्लीमेंट्री एक्शन, लेकिन जो सपोर्टिंग और ये कह सकते हो मेन एक्शन जो है दैट इज द
night blindness. That is also known as nyctalopia. So this visual acuity is diminished in dim light. मतलब देखा था ना आपने वहां भी जो structure की जो हमने बात किया था वहां rhodopsin cells के बारे में बात किया था. तो ये जो है अंधेरे में जहां dim light होती है वहां इसकी problem आती है. So the patient cannot read or drive a car in poor sight in case of human being, but in case of animal the dark adaptation time is increased, so that जो nocturnal animal है उनको काफी परेशानी होती है रात में शिकार करने के लिए, in case of wild animals especially. So अगर बात करें xerophthalmia में, xerophthalmia भी एक condition होती है. इसमें क्या होता है, conjunctiva जो होती है becomes dry, thick and wrinkled. So ये conjunctiva जो है ये क्या है, it gets keratinized, मतलब keratin form करता है ना, और ये loses its normal transparency, मतलब वो ठीक हो जाती है, रिंकल्ड हो जाती है, मोटी हो जाएगी, है ना, सूख जाएगी. तो जो तुम्हारा जो नॉर्मल वर्क करता है आंख वो नहीं काम करेगा. तो ये दिन में तो ठीक है, रात में लेकिन बहुत ज्यादा प्रॉब्लम करती है, बिकॉज इट डायरेक्टली एक्ट ऑन द रोडोप्सिन सेल्स. फिर ये अगर थोड़ा एक्सट्रीम हो जाए तो ये इट विल ड्राइनेस जो है ये स्प्रेड कर जाएगी टुवर्ड्स कॉर्निया, और वही फिर ग्लेजी हो जाएगी, लसरलेस, और इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे इसमें. फिर नेक्स्ट एक है बायोट्स स्पॉट्स. तो ये जो है मतलब कह लो कि स्पेशली ह्यूमन बींग का ही केस है ये, मतलब दीज आर सीन एज ग्रेइश व्हाइट ट्रायंगुलर प्लैक्स. ये मतलब कंजंक्टिवा के साथ जुड़ जाता है और इट इंक्रीज थिकनेस ऑफ कंजंक्टिवा, वही मोटाई उसकी बढ़ाता है. जनरली ये जो होती है विटामिन ए के कम मतलब सप्लीमेंटेशन के वीकनेस से होती है, और ये बेसिकली जो तुम्हारी है ये ह्यूमंस में होती है. फिर केराटोमेलेसिया जो है ये देख सकते हो, व्हेन द xerophthalmia persists फॉर अ लॉन्ग टाइम. तो लॉन्ग टाइम में ये कंडीशन जो है चेंज हो जाती है और ये केराटोमेलेसिया उसका नाम आ जाता है, दैट इज सॉफ्टनिंग ऑफ द कॉर्निया. Because degeneration of corneum epithelium is continue, ठीक है, और ये continue करती है और इसके कारण क्या होती है, corneal opacity आ जाती है, ठीक है, bacterial infection का load जो है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण corneal ulceration भी होता है, और it may lead to perforation of cornea and total blindness. तो है बड़ी छोटी सी चीज, लेकिन देख सकते हो इसका बहुत ही आगे जाके प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो सकती है. सो बेसिकली अगर डिफिशियंसी मैनिफेस्टेशंस की बात करें तो द डिफिशियंसी ऑफ विटामिन ए इज द मोस्ट कॉमन काउज ऑफ ब्लाइंडनेस इन इंडियन चिल्ड्रेन, ठीक है, ह्यूमन बींग में चूंकि इसकी केसेस बहुत ज्यादा है इसलिए इसको ज्यादा फोकस किया गया है ह्यूमन के केस में. सो 1/3 ऑफ द वर्ल्ड ब्लाइंड पॉपुलेशन आर रिजाइडिंग इन इंडिया, ठीक है, और जो चिल्ड्रन है 1 साल से कम एज के उनको ये चीज बहुत ही ज्यादा रहती है. स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन के बारे में बात करें तो चूंकि केराटिनाइजिंग, इसमें केराटिनाइजेशन जो है ये सबसे बड़ी फैक्टर है, एक सिम्टम है. तो इससे क्या होता है, सर लिखा हुआ था सर कि हाँ विजय, इससे पिछले वाले स्लाइड में उसमें एक लाइन लिखा हुआ है सर कि जी, ए सिंगल डोज ऑफ विटामिन ए इज गिवन एज ए प्रोफाइलेटिक मेजर टू चिल्ड्रन बिलो 1 ईयर एज. हाँ, चूंकि प्रोफाइलेटिक मेजर, जी हाँ, प्रोफाइलेटिक मेजर मतलब किसी चीज को बचाने के लिए कर रहे हैं, चूंकि 1 साल का एज मतलब चूंकि ये जो भी चीजें काम करती है ये बॉडी वेट पे काम करती है, ठीक है, 1 साल का बच्चा या चूंकि ये बेसिक जो है ये ह्यूमन बींग में ज्यादा इफेक्टिव है, मतलब एनिमल्स में बहुत ज्यादा विटामिन ए का प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन जब हम विटामिन ए की बात कर रहे हैं तो उसको कोरिलेट करेंगे ना कम्प्लीटली, तो इस कारण से थोड़ा सा ये विटामिन ए सिंगल डोज देंगे या सर मल्टीविटामिन करके आता है, हम लोग अगर दवा खरीदने जाएंगे तो विटामिन ए करके गोली आता है, नहीं नहीं रेटिनॉल करके मिलता है ना,
रेटिनॉल करके रेटिनॉल रेटिनॉल ही आता है जी रेटिनॉल आता है और ये प्रोफाइलेटिक मेजर है मतलब किसी चीज को मेजरी मतलब क्या को बचाने के लिए ठीक है मतलब एक तरह से प्रिवेंटिव मेजर है प्रोफाइलेटिक प्रोफाइलेटिक है ये नहीं कि ये क्यूरेटिव नहीं है ठीक तो एक साल में सिंगल डोज इसलिए दिया गया है क्योंकि ये बॉडी वेट उसमें कम होता है अब जो स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन की बात कर रहे थे चूंकि इसमें केराटिन का डेवलपमेंट हो जाता है ना केराटिनोसिस होती है तो ऑलमोस्ट जितने भी तुम्हारे विसरल ऑर्गन्स हैं उनके म्यूकस मेम्ब्रेन पे ये बहुत ही इसका डिलीटेरियस इफेक्ट है कह सकते हो तो इसलिए रेस्पिरेटरी सिस्टम जीआई ट्रैक्ट किडनी हो गई मतलब ऑलमोस्ट जितनी भी इन सारी ऐसी चीजें हैं ना लीवर है इनकी म्यूकस मेम्ब्रेन पे ये डायरेक्ट इफेक्ट करती है जब केस वर्स्ट होते जाता है ठीक है अगर बिल्कुल काउज की बात करें व्हाट आर द रूट काउजेस फॉर विटामिन ए डिफिशियंसी तो सबसे इम्पोर्टेंट तो है इनटेक मतलब कहीं से सप्लीमेंटेशन अगर पूरी तरह से नहीं हो पा रही जो क्वालिटी मिलनी चाहिए जितनी क्वांटिटी मिलनी चाहिए वो नहीं हो पा रही दूसरी हो गई देख सकते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस दे रहा है दे कैन ऑल्सो कॉज डिफेक्टिव एब्जॉर्प्शन अगर जॉन्डिस मतलब लीवर में अगर कहीं तरीके से प्रॉब्लम है तो तुम्हारी जो एब्जॉर्प्शन है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी जिसके कारण विटामिन ए की प्रॉब्लम मतलब डिफिशेंसी हो सकती है सिरोसिस है चूंकि बिल्कुल लीवर से जुड़ी है माल न्यूट्रिशन वही तुम्हारे खाने से रिलेटेड हो गए फिर क्रोनिक नेफ्रोसिस है किडनी अगर सही से एक्सक्रीशन में चूंकि एक्सक्रीशन में तो एसिमिलेशन होती है ना किडनी में भी तो एसिमिलेशन होती है अगर किसी कारण से नहीं हो पा रही है एसिमिलेट एब्जॉर्प्शन हो जाए तो डाइजेशन हो गई एब्जॉर्प्शन हो गई लेकिन किसी कारण से एसिमिलेट नहीं हो पाई जो सेलुलर लेवल है वहां अगर नहीं जा पाई तो फिर वही चूंकि उसकी डिफिशेंसी शो करेगी है तो इससे फिर ये प्रॉब्लम तुम्हारी बढ़ जाएगी अब अगर विटामिन ए की सोर्स की बात करें तो देख सकते हो बहुत सारा है वेजिटेबल सोर्स है वेजिटेबल सोर्स में ऑलमोस्ट जो येलो पिगमेंट ठीक है जो येलो पिगमेंट बीटा कैरोटीन उसके बाद एनिमल सोर्स में तुम्हारी मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स ऑलमोस्ट फिर स्पेशली फिश रेटिनॉल के लिए बहुत जरूरी है रेटिनल के लिए फिश लीवर ऑयल्स ठीक है सो दीज आर वेरी मच रिच सोर्स ऑफ विटामिन ए और कैरोट वगैरह है वही माने येलो जितने भी वेजिटेबल्स कहेंगे ना येलो फ्रूट्स कहेंगे दोज थिंग्स आर रिच इन द सोर्स ऑफ विटामिन ए ठीक है ये विटामिन डी के बारे में है थोड़ा सा इसको भी ले लेते हैं विटामिन डी क्या है बेसिकली ये है कोलीकैल्सिफेरॉल ठीक है कैल्सिफेरॉल और कोलीकैल्सिफेरॉल तो ये जो देख सकते हो यहाँ पर स्क्रीन पे ये स्किन दिखा रहा है ना ऊपर सनलाइट दे रहा है सनलाइट से एग्जैक्टली हमें क्या मिलती है 7 डिहाइड्रो कोलेस्टेरॉल दिस विल कन्वर्ट इनटू द कोलीकैल्सिफेरॉल दैट इज अ विटामिन D3 ये लीवर में जाती है फिर सम डाइट्री इंटेक्स फ्रॉम द डाइट्री इंटेक्स वी आल्सो मेड सम विटामिन D3 फ्रॉम द फिश और मीट सप्लीमेंट्स एंड फ्रॉम सम एनी अदर सप्लीमेंट्स दैट विल गिव द विटामिन D2 सो दीज टू थिंग्स विल अकर और एक्ट ऑन द लीवर टू गिव or to convert this cholecalciferol into 25 hydroxy vitamin that is also D3 matlab iska form change kar deta hai theek hai aur ye fir wapas kidney pe aata hai aur it will finally result into the one primer 25 dihydroxy vitamin D3 aur ye maintain karta hai tumhari calcium balance ko in the body vitamin D ka calcium ke sath bahut hi पुराना रिश्ता है ना मतलब जब भी अगर हम विटामिन डी की बात करें तो वहाँ कैल्शियम नहीं छोड़ सकते और कैल्शियम की बात करें तो विटामिन डी नहीं छोड़ सकते स्पेशली विटामिन D3 नहीं छोड़ सकते हाँ दोनों को जब तक साथ लेके नहीं चलेंगे तब तक इसकी मेटाबॉलिज्म सही तरीके से नहीं होगी
ये तुम्हारी वही उन्हीं चीजों को दिखाया गया है, कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन, कैल्शियम स्टिम्युलेटेड एटीपेज और अल्कलाइन फॉस्फेटेज के साथ, कि जो प्लाज्मा कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन है वो कैसे कैसे काम करता है। तो सबसे पहले ये जरूरी चीज में देखना है, इनहिबिशन जो होती है पैराथायरॉइड हार्मोन के थ्रू होती है और यही एक सर्टेन प्लेस पर एक्टिवेट करती है किडनी में, ठीक है। तो स्किन में जो है क्या, कॉलीकैल्सिफेरॉल, विटामिन डी थ्री विच द एनिमल विल गेट फ्रॉम द सनलाइट, 25 हाइड्रोक्सीकोलीकैल्सिफेरॉल जो है ये इनहिबिट करती है लीवर में इस चीज को और ये टुवर्ड्स जाती है किडनी में और वहां पैराथायरॉइड हार्मोन के एक्टिवेशन, मतलब प्लाज्मा कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन जो है वो पैराथायरॉइड हार्मोन के थ्रू किडनी में पास जाती है और कोलीकैल्सिफेरॉल या विटामिन डी थ्री जो को इसकी इफेक्टिविटी जो है, इफिकेसी जो है उसको बढ़ाता है। फिर ये इंटेस्टाइनल एपिथेलियम में जाता है जहां अल्कलाइन फॉस्फेटेज, कैल्शियम स्टिम्युलेटेड एटीपीज और कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन तीनों के साथ एक्ट करता है और रिजल्ट आता है क्या, इंटेस्टाइनल एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम। तो यहां जाकर मैंने इंटेस्टाइन में फिर ये कैल्शियम एब्जॉर्ब हो पाता है इन तीनों के रहने से, कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन, कैल्शियम स्टिम्युलेटेड एटीपीज और अल्कलाइन फॉस्फेटेज। फिर फाइनली ये प्लाज्मा कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन में आती है, ठीक है, प्लाज्मा में ये दिखती है। फिर यही जब कम होती है तो इनहिबिट करती है और पैराथायरॉइड हार्मोन के थ्रू एक्टिवेशन में फिर एक्टिवेट करती है और किडनी में जाके एक्ट करती है। फिर जो स्किन में जो ऑलरेडी प्रेजेंट होती है तुम्हारी विटामिन डी थ्री वो लीवर के थ्रू किडनी में आती है और फिर इंटेस्टाइन में आकर फिर वहां रीअब्सॉर्ब होती है, ठीक है। तो ये एक चेन है जो चलते रहती है। एक्टिवेशन की अगर बात करें तो विटामिन डी है प्रो हार्मोन और ये कोलीकैल्सिफेरॉल है, ये फर्स्ट ट्रांसपोर्टेड टू लीवर देन टू किडनी, पहले लीवर में फिर किडनी में, सबसे पहले स्किन में आता है, स्किन से लीवर में आई, लीवर से किडनी में आई, किडनी से इंटेस्टाइन में आई और वहीं से फिर ये एब्जॉर्ब होती है, ठीक है। बिल्कुल ये जो सारी चीजें हैं ये उसी की कहानी है, ठीक है, मतलब कहां से कैसे वो एक्टिव फॉर्म में आती है, दैट इज नोन एज कैल्सिटेरॉल। अगर बायोकेमिकल इफेक्ट्स की बात करें तो इंटेस्टाइनल विलाई सेल्स, बोन ऑस्टियोब्लास्ट और किडनी डिस्टल ट्यूबुलर सेल्स। ये किडनी डिस्टल ट्यूबुलर सेल्स व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज हेयर द एसिमिलेशन ऑफ दिस कैल्शियम एंड अलोंग विद दिस विटामिन डी इज रिक्वायर्ड। बोन ऑस्टियोब्लास्ट की बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये यहाँ स्टोर होती है, ठीक है। ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स अगर किसी भी कारण से अफेक्ट होती है तो फिर वहां से हमारी विटामिन डी का निकलना शुरू हो जाएगा, है ना, मतलब लीकेज एक तरह से शुरू हो जाएगा। और इंटेस्टाइनल विलाई सेल्स को इसलिए बोला जा रहा है कि यहाँ पर ये सबसे इंपॉर्टेंटली एसिमिलेट होती है टुवर्ड्स द बॉडी। एब्जॉर्प्शन की बात करें, विटामिन डी एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन दोनों का बहुत ही बढ़िया आप उसका रिलेशन। तो ये जो कैल्सिटेरॉल है जो ये प्रमोट करता है एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम एंड फॉस्फोरस फ्रॉम द इंटेस्टाइन और ये ब्लड ब्रश बॉर्डर सरफेस जो है कैल्शियम यहाँ एब्जॉर्ब होता है पैसिवली, ठीक है, ब्रश बॉर्डर सरफेस जहाँ फैट का लिपिड का जहां पर, ठीक है, एसिमिलेशन होता है ठीक उसी जगह में, यहाँ भी कैल्शियम लेकिन पैसिवली एब्जॉर्ब होता है, एक्टिवली एब्जॉर्ब होती है किडनी में तुम्हारी, ठीक है। तो फ्रॉम द इंटेस्टाइनल सेल टू ब्लड, इंटेस्टाइनल सेल टू ब्लड में जाने के लिए जो वही बता रहा था, एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम नीड्स एनर्जी, वहां एटीपेज चाहिए होता है और ये सोडियम गेटेड चैनल के थ्रू, जो सोडियम और पोटेशियम का जो चैनल होता है इसके थ्रू ये एक्टिव होती है और दूसरा है पंपिंग आउट द कैल्शियम कैल्बिनिन कॉम्प्लेक्स। ये कैल्शियम कैल्बिनिन कॉम्प्लेक्स जो है ये पंप करता है, एक कॉम्प्लेक्स बना हुआ है कैल्शियम और कैल्बिनिन का जो पंप आउट करता है एंड द एसिमिलेशन और एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम मे अकर इन द एनिमल बॉडी।
सो ये कैल्सिट्रिओल की बात करें तो ये हेल्प करता है ट्रांसक्रिप्शन ऑफ स्पेसिफिक जीन्स दैट कोड फॉर कैलिनबिडिन, ठीक है. और ड्यू टू द इंक्रीज अवेबिलिटी ऑफ दिस कैल्सियम बाइंडिंग प्रोटीन एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्सियम में अकर. तो कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन की रिक्वायरमेंट इसलिए है कि वो कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है. और ये शुरू होती है कैल्सिट्रोल से. तो ये कैल्सिट्रोल क्या है, ये कैल्शियम और फॉस्फोरस को इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब कराने में हेल्प करता है, ठीक है. विद द प्रेजेंस ऑफ कैल्सिट्रोल ओनली दिस कैल्शियम एंड फॉस्फोरस कैन बी एब्जॉर्ब इन द इंटेस्टाइन. तो ये पॉइंट्स याद रखना. इफेक्ट ऑफ विटामिन डी इन बोन मिनरलाइजेशन, है ना, जो भी मिनरल की रिक्वायरमेंट होती है बोन को वो ये देती है. फिर ये स्टिमुलेट करती है ऑस्टियोब्लास्ट सेल को, ठीक है, जो कि सिक्रेट होती है अल्कलाइन फॉस्फेटेज से. और इस एंजाइम के कारण मतलब फॉस्फेट का जो लोकली कंसंट्रेशन है वो बढ़ता है. और जो आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ कैल्शियम एंड फॉस्फोरस इंक्रीजेस विच लीड्स टू मिनरलाइजेशन. क्योंकि बोन के ग्रोथ के लिए या फिर उसको सस्टेन करने के लिए मिनरल्स की बहुत रिक्वायरमेंट है. कोई भी कैल्शियम या अकेले काम नहीं कर सकता है, ठीक है, उसके लिए ये बहुत ही रिक्वायर्ड थी. तो इस क्लास को अब यही हम लोग छोड़ते हैं अभी, फिर कंटिन्यू करेंगे इसको क्योंकि टाइम ऑलमोस्ट खत्म हो गई, ठीक है. तो इस स्लाइड से हम लोग फिर कंटिन्यू करेंगे आगे, ठीक है. अभी इसको रहने देते हैं, ठीक है सर. चलो ओके, ठीक प्रणाम सर.